हेलो दोस्तों, वी केयर फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करने वाले हैं रेक्सकोफ डीएक्स कफ सिरप का। ये एक एंटी एलर्जिक, एंटी टसिव और फोर कफ ड्राई कफ के लिए इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों, सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया गया ये प्रोडक्ट जो कि शेड्यूल जी ड्रग में आता है, जिसको बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के या बिना डॉक्टर की सुपरविजन के इसको लेना मना है। दोस्तों, इसके अंदर जो कंटेंट डाला गया है वो है डेक्स्ट्रोमिथोफोन, हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg और क्लोरफिनरामाइन 2 mg। दोस्तों, डेक्स्ट्रोमिथोफोन जो कि कफ सुप्रेसेंट है, जो कफ के लिए यूज़ किया जाता है, ड्राई कफ में इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों, इसको यूज़ नहीं किया जाता स्मोकिंग से हुई कफ में या अस्थमा से हुई कफ में इसका यूज़ नहीं किया जाता है, क्योंकि उसमें ये काम नहीं करता है। क्लोरफिनरामाइन एक एंटी हिस्टामिन, एंटी एलर्जिक ड्रग है, जो कि किसी भी तरह की अगर आपको एलर्जी है या आपकी रेस्पिरेटरी सिस्टम में आपको एलर्जी है या आपको किसी तरह का हिस्टामिन रिलीज़ हुआ है, तो उस केस में रेक्सकोफ डीएक्स का यूज़ किया जाता है। क्लोरोफिनामाइन इसमें वर्क करता है। दोस्तों, ड्राई कफ के लिए इसका यूज़ किया जाता है। सीडेशन ये कोज कर सकता है, जो कि इसके साइड इफेक्ट में होता है। अगर आप इसको ज़्यादा लेंगे तो ये आपको सीडेशन, नींद जैसी समस्या पैदा कर सकता है, जिसकी वजह से आपकी ड्राइविंग या किसी मशीनरी वर्क पर आपको दिक्कत हो सकती है। ये इसके दुष्परिणाम है। दोस्तों, इसका यूज़ सिर्फ ड्राई कफ के लिए किया जाता है। अस्थमा या स्मोकिंग से हुई कफ में इसका यूज़ नहीं किया जाता, क्योंकि इसमें कोई रिजल्ट नहीं है। डोजेज की अगर हम बात करें तो एडल्ट्स में इसको 5 ml दिया जाता है गर्म या गुनगुने पानी के साथ दिन में 4 बार, और चिल्ड्रन में इसको 2.5 ml हाफ दिया जाता है। इसकी डोज को हाफ कर दिया जाता है। 6 साल से नीचे के ऊपर के बच्चों के लिए इसको हाफ दिए दिन में 4 टाइम, और अगर आपको 2 से 6 साल तक के बच्चों को देना है तो 1.25 ml आप दे सकते हैं दिन में 4 बार। आप इसको गर्म पानी या गुनगुने पानी के साथ दें। स्टोरेज की अगर हम बात करें तो 25 डिग्री सेल्सियस के में इसको, यानी रूम टेम्परेचर में इसको रखा जाता है। ना इसको फ्रिज करें, ना हीट के पास ले जाएं ज़्यादा, और इसका ज़्यादा सेवन ना करें। एक बारी में इसको ओवरडोज ना करें, जिससे आपको सीडेशन वगैरह या साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों, इसके यूज़ मैंने बता दिए। अगर आपको किसी तरह की सूखी खांसी है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। बच्चों में इसका यूज़ किया जा सकता है। बहुत ही एक्सीलेंट रिजल्ट है। साइड इफेक्ट मैंने आपको बता दिया। सीडेशन कोज कर सकता है, ड्रोजीनेस हो सकती है, आपका अंदर से आपको लगेगा कि चेहरा सूख रहा है, उस केस में आपका मुंह सूख रहा है। ऐसे कुछ साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। नोजिया, वोमिटिंग या डायरिया वगैरह की समस्या आपको हो सकती है, लेकिन ये रेयर केसेस में होता है। दोस्तों, मैंने डोजेज के बारे में बता दिया। ये था रेक्सकोफ डीएक्स का कंप्लीट रिव्यू। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में बताएं, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।